बहुत सारे यूज़र का दिक्कत आता है कि एक्सट्रीम टीवी जो है एयरटेल की तरफ से आने वाला है एयर फाइबर टीवी में लगाने के बाद उसका साउंड नहीं आता है। तो उसका क्या प्रोटोकॉल है मैं दिखा दे रहा हूँ। पहले सेटअप बॉक्स को ऑफ करके ऑन करो पर टीवी चलने दो। फिर जब ये ऑन हो जाए, इसको ऑन होने में थोड़ा टाइम लगता है, जब ये प्रॉपरली ऑन हो जाए तब कुछ नहीं करना है, सीधा जाओ सेटिंग पे। सेटिंग में आ गए, अब सेटिंग में आके सीधा जाओ एंड्रॉयड सेटिंग पे। ये चीज़ कोई नहीं बताएगा जो मैं बोलने वाला हूँ। फिर जाओ डिवाइस प्रेफरेंस पे, फिर जाओ डिफ़ॉल्ट वॉल्यूम पे, इसको 10 कर दो और डिस्प्ले और साउंड में जाओ। डिस्प्ले और साउंड में जाके सीधा चल जाओ HDMI सीरीज़ पे, यहाँ पे सब ऑन कर दो। जो है ये देख लो, सब इसको ऑन करना पड़ेगा। इसको सब ऑन कर दो। ऑन करने के बाद सिस्टम साउंड को ऑन करो, एडवांस साउंड सेटिंग में आओ। ये जो है सराउंडिंग साउंड ऑटोमेटिक इनेबल जो रहेगा, इसको बस नेवर यूज़ कर दो, नेवर यूज़ कर दो। फिर डॉल्बी पे जाओ, यहाँ पे जाके ऑफ़ कर दो डॉल्बी। ये देखो डॉल्बी ऑफ़ कर दो। फिर और एक बार यहाँ पे जाओ, ऊपर वाले में क्लिक करके यहाँ पे क्लिक करो और फिर ये जो HDMI है ये ऐसे ही रहना चाहिए, इसको ऐसे ही रहना चाहिए। इसको सेटिंग मत चेंज करो, फुल साउंड दे दो। इस पे क्लिक करो और इंस्टेंटली ये जो पीछे HDMI है जिस पोर्ट में लगा हुआ है कोई भी और एक पोर्ट में इसको शिफ्ट कर दो। मतलब 3 में लगा हुआ है तो 2 में कर दो, इंस्टेंटली साउंड आ जाएगा। कोई टीवी ऑफ मत करना, कोई रिस्टार्ट मत करना, ऐसे ही इस पे क्लिक करो और पोर्ट चेंज करो, इंस्टेंटली साउंड आ जाएगा।